मेरा टॉपिक है फिजिक्स, और फिजिक्स में ध्वनि से रिलेटिव एक क्वेश्चन जो कि बहुत बार प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। तो देखिए, किसी माध्यम में ध्वनि की तरंगों की चाल निर्भर नहीं करती है। तो ये देखिए, ध्वनि की चाल जो है ताप पर निर्भर करती है। तो किस पर निर्भर करती है? ताप। यदि ताप नियत ताप पर, वो दाब पर निर्भर नहीं करती है। नियत ताप पर दाब पर निर्भर नहीं करती है। तो इसका आंसर दाब है। ठीक है, तो ये आर्द्रता पर भी निर्भर करती है, हवा की दिशा पर भी निर्भर करती है और ताप पर भी, लेकिन दाब पर निर्भर नहीं करती है।